હેલો ફ્રેન્ડ્સ વેલકમ ટુ માઇ યુટ્યુબ ચેનલ આજના વિડીયોમાં આપણે ધોરણ છ વિષય હિન્દી સેમેસ્ટર વન તેનું ચેપ્ટર થ્રી સમજદાર નહીં તેનું ગાલાસ વધે પોતીમાં સોલ્યુશન જોઈશું તો ચાલો શરૂ કરીએ ફર્સ્ટ છે નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર કે લી દઈએ ગયે વિકલ્પો મેં સહી વિકલ્પ ચુન કર ઉસકા ક્રમ અક્ષર પ્રશ્ન કે સામને દે ગયે બોક્સ મેં લીખીએ પહેલાં बिच्छू को शैतानी सूजी सी दूसरा बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम था बी बिच्छू के प्राण पुनः किसमें पड़ गए तो संकट में सी मौत सामने देखकर बिच्छू को किसकी याद आई न की डी बिच्छू को किसे डंक न मारना सॉरी बिच्छू ने किसे डंक न मारने का वचन दिया निर्दोष को डी बिच्छू दूसरी बार कहाँ गिरा पानी की धारा में ए दूसरा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए ऑप्शन दिए है हमें हमें उन्हीं में से चुनकर लिखना है पहला नन्ही ने बिच्छू की करुण पुकार सुन ली दूसरा बिच्छू दलदल में फंस गया था तीसरा डंक मारना बिच्छू का स्वभाव है चौथा मैं बिच्छू की गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी तीसरा है सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए पहला नन्ही ने बिच्छू को बचाया क्योंकि उसे बिच्छू पर दया आ गई थी ब आएगा दूसरा नन्ही नन्ही पीड़ा से तड़प उठी क्योंकि बिच्छू ने उसे डंक मार दिया था क आएगा तीसरा नन्ही को माँ के पास पहुँचने में देर हो गई क्योंकि वह बिच्छू को बचाने में लग गई थी ओ आएगा ओके आगे देखते हैं बिच्छू शर्म से पानी पानी हो गया क्योंकि उसे दूसरी बार बचाने वाली नन्ही को वह डंक मारने जा रहा था ओ आएगा चौथा प्रश्न है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए तो नन्ही कौन थी नन्ही एक बतक की बच्ची थी दूसरा बिच्छू ने नन्ही से क्या प्रार्थना की बिच्छू ने नन्ही से प्रार्थना की बहन मुझे बचा लो तीसरा नन्ही ने माँ के सामने क्या निश्चय किया तो नन्ही ने माँ के सामने यह निश्चय किया कि वह बिच्छू की गंदी आदत छुड़ा कर रहेगी चौथा प्रश्न है नन्ही ने क्या सोचकर बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया तो नन्ही ने यह सोचकर बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया कि शायद उसने डंक मारने की गंदी आदत छोड़ दी होगी पांचवा प्रश्न बुरे व्यक्ति को हम सही रास्ते पर कैसे ला सकते हैं बुरे व्यक्ति के साथ बार बार भलाई करके हम उसे सही रास्ते पर ला सकते हैं। छठा समझदार नन्ही कहानी से हमें क्या सीख मिलती है तो इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि धीरज और प्रेम से हम बुरे व्यक्ति की बुराई भी छुड़ा सकते हैं अभी पांचवा प्रश्न क्या है निम्नलिखित वाक्य किसने किससे कहे है ओके तो जो पहला वाक्य है माँ मैं उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी तो यहाँ उत्तर में हमें लिखना है नन्ही ने माँ से कहा है दूसरा क्या करू डंक मारना मेरा स्वभाव है तो बिच्छू ने नन्हे से कहा है तीसरा तुम यह गंदी आदत छोड़ दो नहीं तो मुसीबत में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा नन्ही ने बिच्छू से कहा है ओके भलाई करना मेरा स्वभाव है नन्हही ने बिच्छू से कहा है पांचवा मैं वचन देता हूँ कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूंगा बिच्छू ने नन्ही से कहा है ओके छठा प्रश्न क्या है घटनाओं को उनके सही क्रम में लिखना है तो हम यहाँ सही क्रम देख लेते हैं नन्ही ने बिच्छू को दलदल में फंसा हुआ देखा नन्ही ने बिच्छू की आवाज सुनकर दौ, नन्ही बिच्छू की आवाज सुनकर दौड़ दिया गई तीसरा नन्ही ने बिच्छू को दलदल से निकालकर सूखे स्थान पर रख दिया चौथा बिच्छू ने नन्ही को डंक मार दिया पांचवा नन्ही अपनी माँ के पास चली गई अभी थोड़े बड़े प्रश्न देखने हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखे तो पहला डंक मारने पर नन्ही ने बिच्छू से क्या कहा तो डंक मारने पर नन्ही ने बिच्छू से कहा कि मैंने तो तुम्हारी जान बचाई थी फिर भी तुमने मुझे डंक मार दिया तुम यह गंदी आदत छोड़ दो यदि तुम इसे नहीं छोड़ोगे तो मुसीबत में कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा दूसरा प्रश्न माँ ने नन्ही से बिच्छू के स्वभाव के बारे में क्या कहा तो बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही से कहा कि बिच्छू अपनी आदत का गुलाम है उसे चाहे कितनी बार बचाया जाए वह बार बार डंक मारता रहेगा तीसरा बिच्छू को पछतावा क्यों हुआ तो नन्ही ने बिच्छू के साथ भलाई की थी फिर भी बिच्छू ने डंक मारने की आदत नहीं छोड़ी उसने दूसरी बार नन्ही को डंक मारने की कोशिश की इस बार उसे अपनी गलती समझ में आई इसीलिए बिच्छू को पछतावा हुआ चौथू सॉरी चौथा नन्ही बत्तक का स्वभाव कैसा था तो नन्ही बत्तक का स्वभाव भलाई करना था वो मानती थी कि किसी से बदला लेने के लिए अपनी अच्छी आदत नहीं छोड़नी चाहिए उसका स्वभाव मुसीबत में पड़े को बचाना था चाहे वो नन्ही के साथ बुरा व्यवहार करे फिर भी ओके अभी समानार्थी है तो निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखे नदी का समानार्थी है सरिता स्थान तो जगह स्वभाव प्रकृति मुसीबत संकट प्रसन्न खुश थिरकना तो नाचना नौवा प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों को शब्द के क्रम में मतलब अ आई स्वर और फिर व्यंजन क से घ तक जो आता है उस तरह में लाइन में लिखना है तो पहला आएगा डंक फिर नदी बिच्छू मुसीबत शैदानी नहीं आए तो आप लोगों को क से घ बोलेगे तो आ जाएगा आगे देखते हैं दसवा प्रश्न निम्नलिखित वाक्यों में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करके वाक्य फिर से लिखे तो नन्ही बिच्छू बोला नन्ही बहन आज तुम जीत गई तो उसे इस तरह से लिखना है आप देख लीजिए बिच्छू बोला नन्ही बहन आज तुम जीत गई क्यों भाई तुमने मुझे डंग क्यों मारा इसमें आपको सिर्फ कहाँ अल्प विराम आएगा कहाँ क्वेश्चन मार्क आएगा ये ध्यान रखना है ओके okay, विराम चिन्ह हाँ आपको सही जगह पे लगाना है भलाई बिच्छू भाई ठीठक क्यों गए डंक मारो भलाई करना मेरा स्वभाव है बहन मुझे बचा लो ओके okay? और ग्यारवा देखते हैं निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ लिखकर उनको उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए तो पहला है अनसुनी करना अनसुनी करना मतलब ध्यान न देना तो वाक्य हम हाँ आप चाहे कोई भी बना सकते हैं तो यहाँ लिखा है शिक्षक की बात अनसुनी नहीं करनी चाहिए दूसरा शर्म से पानी पानी होना बहुत लज्जित होना परीक्षा में फेल होने पर रीमा शर्म से पानी पानी हो गई राह दिखाना मतलब सही रास्ता दिखाना सही गलत का फर्क बताना बड़े बुजुर्ग हमें सही राह दिखाते हैं ठिरकने लगना खुशी से नाचना माँ को देखकर बच्चा थिरकने लगा ओके थैंक यू